एक गांव में भोलू नाम का किसान रहता था। उसे सुबह जल्दी उठने में बहुत दिक्कत होती थी, इसलिए उसने एक स्मार्टफोन खरीदा और अलार्म लगाया। अगली सुबह अलार्म बजा, लेकिन भोलू ने मोबाइल उठाकर तकिए के नीचे रख दिया और फिर सो गया। ये रोज रोज होने लगा। अगली सुबह रामू ने मोबाइल चुराकर खेत में फेंक दिया। जब भोलू उठा और मोबाइल न मिला तो वो परेशान हो गया। तभी रामू जोर से बांग देने लगा, कुकड़ुकू, उठ जा मालिक, वरना हल चलाए बिना ही फसल काटेगा। भोलू हंस पड़ा और बोला, रामू तू ही मेरा सच्चा अलार्म है। सीख, कभी कभी पुराने तरीके ही सबसे भरोसेमंद होते हैं और मजेदार भी।